खबर शामिल करते हैं जाफिराबाद से। ग्रेट न्यूज के रिपोर्टर अब्दुल कद्दूस लांगू की रिपोर्ट के मुताबिक कैदी शख्स सैलाब मुतासर जिला इंतजामिया के खिलाफ इमदाद न मिलने के खिलाफ रोस्ता मोहम्मद रोड को आमदो रफ्त के लिए बंद कर दिया गया। एहतजाज के दौरान कैदी शख्स की आवाम बड़ी तादाद में मौजूद थे। SHO डेरा अल्लाह यार इस वक्त मुजाहिरीन को रोड खोलने के बारे में बातचीत कर रहे हैं।